Let us bow our heads in prayer. अपने सिरों को झुका के प्रार्थना करेंगे. Father, we thank you and praise you that you love us and you have brought us here together to hear your word. धन्यवाद पिता, आप हमसे प्रेम रखते हैं और आपकी स्तुति करने के लिए यहाँ पर आप लाए हैं. We want to walk close with you. प्रभु, आपके साथ हम करीब साथ चलना चाहते हैं. We want to be free from sin. हम चाहते हैं कि हम पाप से आजाद हो जाए. So that we can have fellowship with you, Lord. ताकि हम आपके साथ संगति रखें प्रभु. Thank you, Lord, for giving us your Holy Spirit. धन्यवाद पिता कि तूने अपने पवित्र आत्मा दिया है. So that we can obey you, Lord, and live for you. ताकि हम आपकी आज्ञा माने और आपके लिए जिए प्रभु. Keep all our minds on you, Lord. हमारा सारा सोच विचार आपके ऊपर लगाने दीजिए. Lord, that we have peace. ताकि प्रभु हमें शांति मिले. Thank you in Jesus' name. धन्यवाद देते यीशु मसीह के नाम. Amen. So after I share, we'll hear Brother Ratna Swami. And then we'll have a time of prayer. Okay. So I wanted you to turn to this verse in Acts chapter 10, chapter 5, verse 38. प्रेरितों के काम उसके दसवें अध्याय में पांचवें अध्याय में 38वां वचन. नहीं तो 32, verse 32. वचन 32, पांचवा अध्याय 32. And we are as witnesses of these things, and so is the Holy Spirit, who is given by God to all who obey Him. और हम इन बातों के गवाह है और पवित्र आत्मा भी, जिसे परमेश्वर ने उन्हें दिया है जो उसकी आज्ञा मानते हैं. Now this statement was made by whom? ये जो वाक्य किसके द्वारा कहा गया था? It was made by Peter. ये पतरस के द्वारा कहा गया था. When they were preaching about the Lord, then they were arrested by the high priest and they asked them, why are they speaking like that? जब वो प्रचार कर रहे थे प्रभु यीशु मसीह के बारे में और वो लोग जो महायाजक है उनके द्वारा पकड़वाए गए थे, तभी वो लोग कह रहे थे. We'll also read verse 30 and 31. हम वचन 30 और 31 भी पढ़ेंगे. The God of our ancestors who brought Jesus back to life again after you killed him by hanging him on the cross, then with mighty power God exalted him to be a prince and savior, so that the people of Israel would have an opportunity for repentance and for the sins to be forgiven. हमारे बाप दादाओं के परमेश्वर ने यीशु को जिलाया जिसे तुमने क्रूस पर लटका कर मार डाला था. उसी को परमेश्वर ने प्रभु और उद्धारकर्ता ठहरा कर अपने दाहिने हाथ से सर्वोच्च कर दिया कि वह इसराइलियों को मन फिराव की शक्ति और पापों की क्षमा प्रदान करे. So the Lord Jesus died so that we all can repent. तो प्रभु यीशु मसीह मरे ताकि हम सभी लोग पश्चाताप करें, मन फिराए. And come to repentance and get forgiveness for all our sins. और पश्चाताप करें और सारे पाप से हमें क्षमा मिले. Have we committed sins? क्या हमने पाप किया है? Yes, we all have committed so many sins before we are believers and after we became believers. हम सभी लोग ने बहुत पाप किया है विश्वास में आने से पहले, विश्वास में आने के बाद भी. But what we should do, we should repent. लेकिन हमें क्या करना चाहिए? हमें पश्चाताप करना चाहिए. We should repent, that means we turn our backs to it. हमें पश्चाताप का मतलब हमारा जो पीठ है उसके तरफ फेर लेना चाहिए. Anything wrong that I'm doing, I should turn my back to it. कुछ गलत अगर हम कर रहे हैं तो हमें उसे पीछे हट जाना चाहिए. Because of all the sin, I deserve punishment. Very evil. God is very very angry with sin. क्योंकि हम ये पाप करते हैं तो प्रभु जो है हमें उसके लिए दंड दे सकता है. प्रभु बहुत ही गुस्सा हो जाता है. God is holy and pure and right. प्रभु बहुत ही पवित्र है और बहुत ही सिद्ध है. He just cannot tolerate any sin. प्रभु बिल्कुल भी जरा भी पाप को सहन नहीं कर सकता. He gets his anger comes upon sin. वचन कहता है कि उसका जो गुस्सा है वो पाप के ऊपर आ जाता है. Against all sinful people. सारे जो पापी लोग हैं. All people who disobey. जो लोग प्रभु की आज्ञा नहीं मानते. And all the people who do the wrong things. और सारे जो लोग प्रभु की आज्ञा मानते नहीं और गलत करते. But he says, if you want to change, I can forgive your sins if you accept Jesus Christ who came and died for you. लेकिन प्रभु कहता है कि तुम्हें बदलना, तुम चाहते हो मन फिराना, तो प्रभु यीशु मसीह को अपनाओ और पश्चाताप करो, मन फिराओ सबसे. And that is why when we come to the Lord, say, Lord, I'm a sinner, I've done this private sin, that private sin, Lord, forgive me, I don't want to do it anymore, Lord, forgive me, and God will forgive us. और इसलिए हमें प्रभु के पास अगर कहना है, प्रभु मैं एक बहुत ही बड़ा पापी व्यक्ति हूँ, मुझे मैं इस लायक नहीं हूँ, प्रभु के सामने हमको सबको अंगीकार करके गुप्त पाप के बारे में बताना है. I don't want to live in this sin anymore. मैं फिर से उस पाप में फिर से नहीं जीना चाहता हूँ. Many people who hate the sin, but they want their sins to be forgiven, but they love their sin.
बहुत सारे लोग वो लोग चाहते हैं कि वो लोग अपने पाप से क्षमा मिले, लेकिन उन लोग अपने पाप से प्रेम रखते हैं। फॉर एग्जाम्पल टेलिंग लाइज इज अ सिन। उदाहरण के तौर पर झूठ बोलना भी एक पाप है। सो बिकॉज ऑफ ऑल लायर्स विल गो टू हेल। वचन कहता है कि सारे जो झूठे लोग हैं वो लोग नरक में जाएंगे। बट इफ यू कंटिन्यू टू टेल लाइज दैट मींस यू आर नॉट रिपेंटेड। लेकिन तुम अगर लगातार पाप झूठ बोलते जा रहे हो, तुमने पश्चाताप किया ही नहीं है। सो दोस सिंस विल नॉट बी फॉरगिवन। तो वो सारे पाप क्षमा नहीं किए जाएंगे। ओनली पीपल हु आर रिपेंटेड विल गेट देयर सिंस फॉरगिवन। वो लोग जो सिर्फ पाप से क्षमा मांगे, पश्चाताप किए, उन लोगों को ही क्षमा मिलेगा। क्योंकि फॉरगिवनेस ऑफ आवर सिंस, अगर पाप की क्षमा मिली है, एंड वर्स 32 इट सेज दैट गॉड विल गिव देम द होली स्पिरिट। जो लोगों को पाप की क्षमा मिली है, प्रभु कहता है कि उनको पवित्र आत्मा दिया गया है। दोज हु ओबे हिम, वो लोग जो प्रभु की आज्ञा मानते हैं। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, इफ आई ओबे गॉड एंड रिपेंट then God will give me the Holy Spirit. ये सबसे मुख्य बात है कि अगर मैं प्रभु की आज्ञा मानता हूँ, पश्चाताप करता हूँ, प्रभु मुझे पवित्र आत्मा देगा। If I don't obey, अगर मैं आज्ञा नहीं मानूंगा, I will not get the Holy Spirit. तो पवित्र आत्मा मुझे नहीं मिला जाएगा। Then what will happen? तो फिर क्या होगा? I will keep on falling into the same sins. तो मैं लगातार उसी पाप में गिरते रहूंगा। The same sins that I used to fall indulge in because I have not repented. वही सारे जो पाप पहले हम लगे रहते थे, अब क्योंकि हम पश्चाताप नहीं किए। True, we may tell other people that I'm sorry, I've repented, but in deep within our hearts, if we have not repented, God will not give me the Holy Spirit. तुम कह सकते हो लोगों के, प्रभु मुझे माफ करो, मैंने पश्चाताप किया, लेकिन तुम्हारे हृदय के अंदर में तुम जानते हो कि तुमने पश्चाताप नहीं किया है। We may tell the pastor and the elders that I've repented and they'll give you baptism. तुम कह सकते हो पास्टर को या अगुवा को कि तुमने पश्चाताप किया, वो तुम्हें बैप्टिज्म भी दे देंगे। But God is the one who baptizes you with the Holy Spirit. लेकिन प्रभु ऐसा है जो पवित्र आत्मा से बपतिस्मा देता है। He will not fill you with the Holy Spirit. वो तुम्हें पवित्र आत्मा से नहीं भरेगा। You can fool people. तुम लोगों को मूर्ख बना सकते हो। But the Lord, you cannot fool God. लेकिन तुम प्रभु को मूर्ख नहीं बना सकते। The very fact that God will attest you that you will receive the Holy Spirit. सबसे मुख्य बात कि प्रभु जो परखता है कि तुम पवित्र आत्मा तुम्हें मिलेगा। If I don't receive the Holy Spirit means that I am walking in disobedience. अगर मैं पवित्र आत्मा मुझे नहीं मिला, इसका मतलब मैं आज्ञा में नहीं चल रहा हूँ। I can preach. मैं प्रचार कर सकता हूँ। I can sing. गीत गा सकता हूँ। I can send all messages to everybody. और सारे जो मैसेजेस हम भेज सकते हैं। I can pray nicely. और प्रार्थना भी अच्छे से कर सकते हैं। But God says I will not give you the Holy Spirit. प्रभु कहता है कि तुम्हें पवित्र आत्मा मैं नहीं दूंगा। We can do all these outward actions. सारे ये बाहरी कार्य हम कर सकते हैं। But God will not give us the Holy Spirit. लेकिन प्रभु पवित्र आत्मा नहीं देगा। God will give the Holy Spirit only to those who are obedient. प्रभु पवित्र आत्मा सिर्फ उन लोगों को देगा जो आज्ञाकारी है। What does it mean to be obedient? आज्ञाकारी मतलब क्या? That you should be a disciple of Jesus Christ. वो ये कि तुम यीशु मसीह के चेले बने चाहिए। But now I am going to listen and obey the Lord. हम ये कहना चाहिए कि मैं आज से प्रभु की आज्ञा मानूंगा और प्रभु की आवाज को सुनूंगा। Whatever the Lord is telling me, I will do. He is my Lord. जो कुछ भी मेरा प्रभु मुझे कह रहा है, मैं उसको सुनूंगा क्योंकि वो मेरा मालिक है। Jesus said, Why do you call me Lord, Lord and don't do the things that I say? यीशु मसीह कहते हैं कि तुम मुझे क्यों प्रभु प्रभु कहते हो और मैं जो कहता हूँ तुम ये क्यों नहीं करते हो? What is the meaning of saying Lord, Lord? इसका अर्थ क्या है कि तुम प्रभु प्रभु कह रहे हो? I'm saying this is a boss, boss. इसका मतलब है कि तुम अपने जो दफ्तर के मालिक हो। Suppose you go to an office. मान लो तुम दफ्तर में गए। And the boss gives a lot of instructions. और बॉस में बहुत सारे सूचनाएं देते हैं। Nowadays they say yes, boss, yes, boss, yes, boss. आजकल लोग कहते हैं yes, boss, yes, boss. And you do just something what do you like? और फिर तुम वो कहते हो, लेकिन तुम जो मन करता है वही करते हो। Do you think the boss will be pleased with you? क्या तुम्हें लगता है कि प्रभु बॉस तुमसे प्रसन्न होगा? In any no boss will be pleased with you. कोई भी जो बॉस है दफ्तर का वो प्रसन्न नहीं होगा। He said, I'll be pleased with you if you do what I'm telling you. वो कहेगा मैं तुझसे प्रसन्न तब होगा जब तू मेरी आज्ञा मानेगा जो मैं कह रहा हूँ। You're telling me boss, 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 trying to give me gifts and trying to impress me, but I'm not impressed. You have to listen, do what I tell you. तुम कहते हो बॉस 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 तुम मुझे इंप्रेस करने देखते हो, लेकिन मैं उससे इंप्रेस नहीं होगा। तुम जो मैं कह रहा हूँ वो तुम करोगे तभी इंप्रेस होगा। एंड देन गॉड गिव गॉड दे विल गेट द ब्लेसिंग फ्रॉम द बॉस, दे विल गेट इंक्रीमेंट, दे विल गेट ऑल द गुड थिंग्स बिकॉज़ दीस पीपल आर ओबीडिएंट एंड हार्ड वर्किंग एंड डू वेल इन द ऑफिस। और दफ्तर में भी जो वो लोग जो आज्ञाकारी है, जो काम अच्छे से करते हैं, उनको ही अच्छा तनख्वाह बढ़ता है, उनका इंक्रीमेंट होता है। वी यूज द वर्ड लॉर्ड वेरी ऑफन। हम प्रभु का जो ये शब्द है बहुत आसानी से इस्तेमाल करते हैं। Meaning of Lord is my boss. प्रभु कहने का मतलब है कि मेरा मालिक। I'm going to listen to you. मैं आपकी बात सुनना चाहता हूँ। I'm going to listen to the word of God. मैं प्रभु की आवाज, प्रभु की बात को सुनना चाहता हूँ। If I don't want the Lord Jesus to be my Lord, then don't call him Lord. अगर मैं नहीं चाहता हूँ कि प्रभु यीशु मसीह मेरे जीवन का प्रभु बने, तो तुम उसको प्रभु मत कहो। Sometimes we use the word very, very loosely. काफी बार हम बहुत हल्के रीति से इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं। When I was young, I used to pray, Lord, Lord, in every sentence when I pray, Lord, do this to me, Lord, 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 Lord. Then my sister came and told me, you are seeing so many Lord, Lords in your prayer. मैं जब छोटा था तभी मैं अपनी प्रार्थना में हमेशा प्रभु प्रभु कह के प्रार्थना करता था। एक बार मेरी छोटी मेरी बहन ने कहा कि तुम प्रभु करके ये शब्द कितने बार तुम इस्तेमाल करते हो प्रार्थना में। Please mean what you say.
तुम जो कुछ तुम कहते हो उसका तुम अर्थ तो उसका मायने समझो. Yes, and then God doesn't want empty words. प्रभु जो है वो खाली शब्द नहीं चाहता. All false religions have so many empty words. सारे जो झूठे जो धार्मिक लोग हैं वो लोग बहुत सारे शब्द होते हैं उनके खाली होते हैं. Many Pentecostals use so many hallelujahs, hallelujahs and so many songs and hallelujahs. बहुत सारे पेंटिकॉस्टल चर्च के लोग बहुत बार हालेलुया इस्तेमाल करते रहते हैं. Many of our songs also on hallelujahs. उनके बहुत सारे गीत भी हालेलुया ही होते हैं. सारी सृष्टि के मालिक एंड देन देयर अबाउट 6 और 7 हालेलुयाज आफ्टर दैट. हम जैसे वो गीत सुनते हैं हिंदी में सारी सृष्टि के मालिक उसमें 6-7 बार हालेलुया शब्द इस्तेमाल किया गया है. इन द बाइबल व्हेनेवर हालेलुया सेड देयर इज ओनली वन हालेलुया. बाइबल में जब कभी भी हालेलुया कहा गया वहां पे सिर्फ एक ही बार कहा गया हालेलुया. यू नो हु आर द पीपल हु कीप ऑन रिपीटिंग द सेम वर्ड्स ओवर एंड ओवर अगेन. क्या तुम जानते हो कौन ऐसे लोग हैं जो लगातार एक ही शब्द इस्तेमाल करते रहते बार-बार? इट्स ओनली हीदन पीपल. वो लोग पीपल हु डू नॉट नो गॉड. वो ऐसे लोग हैं जो लोग प्रभु को नहीं जानते. There are, we use so many, they take the name of their God over and over and over again. वो लोग प्रभु परमेश्वर का शब्द जो है उनका नाम बार बार लेते रहते हैं. Jesus said, please don't use meaningless repetitions. यीशु मसीह कहते हैं तुम बिना मतलब का बार बार शब्द इस्तेमाल करते मत रहो. Be true. तुम सच्चा रहो. So let us learn to come and obey God. तो हम सभी लोग सीखेंगे कि प्रभु का आज्ञा माने. Don't say yes, yes, I will do this, I will do that, and don't do it at all. तुम हाँ हाँ करके सिर्फ ये मत तुम बिल्कुल मत करो ऐसा मत करो. Then God will be pleased with us. तभी तुम प्रभु को प्रसन्न कर सकते हो. In the days of Noah, when the last days were there, God was only pleased with Noah and his wife and his children. नोआ के समय में जब नोआ के अंतिम दिनों में था तभी प्रभु सिर्फ प्रसन्न था नोआ और उसके बच्चों के साथ. Because Noah did everything that the Lord told him. क्योंकि नोआ ने जो कुछ भी प्रभु ने उसे कहा था वही उसने किया. He did exactly like the Lord told him, make an ark like this. He did it like that. उसने वैसा ही किया जैसा प्रभु ने बनाने बोला उसको. वो जहाज को भी जैसा बनाने बोला था वैसा ही उसने बनाया. For human beings to listen to other people is very difficult. मनुष्य लोग जो है उनको दूसरे लोगों का बात सुनना बहुत ही कठिन है. Why? क्यों ऐसा है? Because we like to do what we like. क्योंकि हमको वही अच्छा लगता है जो हम करेंगे. We don't like to listen to anybody. हमको किसी का बात सुनना नहीं पसंद है. Eve didn't like to listen to God. हवा को जो है प्रभु का बात सुनना नहीं था. She thought what I am thinking is always right. वो ऐसा सोच रहे थे कि जो मैं सोच रही हूँ वही सही है. My ideas are right. मेरे जो विचार है वो सही है. My plans are right. मेरे योजनाएं वो सही है. But God says your plans are not at all like my plans. प्रभु कहता है कि मेरी योजनाएं बिल्कुल भी तेरे जैसा नहीं है. Your ideas are not at all like my ideas. तुम्हारे जो सोचना है तो वो मेरे जैसा सोचना नहीं है. You know how much difference is there? जमीन आसमान का फर्क है. The difference from the heaven to the earth. तुमको पता है कि उसका अंतर क्या है? जमीन से आसमान का फर्क ही उतना अंतर. So what do we learn from that? इससे हम क्या सीखते हैं? We have to learn to ask God, Lord, what is your guidance for my life? हमें इससे सीखना है कि प्रभु को हमको पूछना है कि प्रभु आपका चलाना क्या है मेरे जीवन में. But most believers and most children of God just don't listen to God at all. They do what they like. बहुत सारे विश्वासी लोग उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है. उनको जो अच्छा लगता है वही वो लोग करते हैं. We don't like to obey God. वो लोग प्रभु का बात सुनना नहीं पसंद. We say if I obey God then all my life will be very miserable. वो लोग कहते हैं कि अगर मैं परमेश्वर का बात सुनूंगा तो मेरा पूरा जीवन एकदम खराब होगा. When I was young, I often thought about God. You're telling me not to do this, leave this friend, leave that. Everything saying no all the time. काफी बार लोग कहते हैं, मैं भी सोचता कि प्रभु आप मुझे कितने बार कहते हैं कि यहाँ पे मत जाओ, ये दोस्त से मत मिलो, ये यहाँ मत जाओ. Give up this, give up that. ये छोड़ दो, वो छोड़ दो. I don't like to ask God. मुझे प्रभु को पूछना ही पसंद नहीं अभी. There are many people who say, I don't like to ask my parents anything because I know what the answer is. बहुत लोग ऐसे कहते हैं ना कि मुझे पता है मेरे माता पिता को मुझे नहीं पूछना है. मुझे पता है वो लोग क्या उत्तर देने वाले. They will tell no. वो लोग तो नहीं बोले. So better not to ask only. तो इससे बेहतर उन लोगों को पूछो ही नहीं. I will do what I like. मुझे जो अच्छा लग रहा है वही करो. And that is what our life is full of disobedience. हमारा जीवन पूरी तरह से एकदम बिना आज्ञाकारी के. And because of disobedience, God does not like disobedient people. ये आज्ञा नहीं मानते इसके लिए प्रभु जो है ऐसे लोगों को नहीं पसंद करता. Heaven is a place where there is obedient people. स्वर्ग ऐसा ही जगह है जहाँ पे सिर्फ आज्ञाकारी लोग हैं। See, the time of Noah, there are millions and millions of people. देखो नोआ के समय में बहुत सारे करोड़ों अरबों लोग वहाँ पे रहेंगे। But only 8 people could go. लेकिन उसमें से पूरा सिर्फ 8 लोग जा पाए। See, God is very quality conscious. प्रभु बहुत ही क्वालिटी के मामले में बहुत ध्यान रखता है। You can't tell God, Lord, my daddy and my mommy are good believers because of that. Let me also come into to heaven. हम ये नहीं कह सकते मेरे पिता और मेरे माता बहुत अच्छे विश्वासी हैं तो आप भी मुझे आने दो स्वर्ग। Or my church is a very spiritual church. I want to come to heaven. या फिर ऐसा नहीं बोल सकते मेरा जो कलीसिया है बहुत ही आत्मिक कलीसिया है मुझे स्वर्ग में आना है. God will say, have you been obedient or been disobedient? प्रभु कहेगा क्या तुमने आज्ञा माना या तुमने आज्ञा नहीं माना. If you all disobedient people will go away to hell.
सारे जो आज्ञाकारी नहीं है वो लोग सीधा नरक में जाएंगे. All the pastors, teachers, singers, everybody, all those who are disobedient, you deserve to go to hell because God, heaven is a place of obedient people. सारे जो पास्टर्स, टीचर्स लोग हैं, सिंगर लोग हैं, वो लोग आज्ञाकारी नहीं हैं, तो वो लोग तुम आज्ञा नहीं मानोगे तो तुम सीधा नरक में ही जाने के लायक हो. And God will not give the Holy Spirit to them. और ऐसे लोगों को प्रभु पवित्र आत्मा बिल्कुल नहीं देगा. God has given the Holy Spirit to those who obey Him. प्रभु सिर्फ पवित्र आत्मा उनको देता है जो आज्ञाकारी हैं. That is, God has given you and me commandments and the word of God. ये वो है कि प्रभु ने तुम्हें और मुझे आज्ञा दिया है तो प्रभु का आज्ञा मान रहे हैं. And then I must fear God, Lord, you forgive me all my past sins, Lord, everything. Now from now onwards, I want to do what you want me to do. तो हमें प्रभु को ये कहना चाहिए कि प्रभु आपने मेरे सारे पुराने पाप को क्षमा किया है, अभी से मैं आज्ञाकारी बनना चाहता हूँ. And if I do the wrong thing, Lord, I want to correct it. और प्रभु अगर मैं कुछ गलत चीज करता हूँ तो प्रभु मैं उसको सही करना चाहता हूँ. The Holy Spirit will tell you this is the wrong thing. You do correct it. पवित्र आत्मा तुमसे कहेगा कि ये तुम गलत कर रहे हो, तुम उसको सही कर दो. That is repentance. यही होता है पश्चाताप. And you can say, I will not correct it. अगर तुम कहो कि मैं नहीं सही करूंगा. God said, okay, then don't correct it. Then no, I will not give you the Holy Spirit. प्रभु कहेगा कि ठीक है, तुम अगर उसको सही नहीं करना चाहते तो मैं तो पवित्र आत्मा नहीं दूंगा. There are many people who say, you know, once a Christian, always, once a believer, always a believer. बहुत लोग ऐसे कहते हैं कि एक बार विश्वासी बन गया, हमेशा के लिए विश्वासी बन गया. You know where this has come? आप जानते हैं ये रोमन कैथोलिक्स हैव सेड, वंस अ कैथोलिक ऑलवेज अ कैथोलिक. रोमन कैथोलिक लोग एक बार कैथोलिक बन गए तो हमेशा के लिए कैथोलिक बन गए. द बाइबल डजंट से लाइक दैट. बाइबल ऐसा नहीं कहता. वंस अ बिलीवर यू कैन बिकम एन अनबिलीवर. एक बार तुम विश्वासी बने हो, तुम अविश्वासी भी बन सकते हो. दैट इज व्हाई वी हैव टू हैव अ फियर ऑफ ट्रेम्बलिंग इन आवर ओन हार्ट. इसीलिए हमें हमेशा प्रभु के वचन के लिए डरते हुए कांपते हुए रहना चाहिए. आई हैव टेकन बैपटिज्म. हम कहते हैं मैंने बपतिस्मा लिया. I got the ticket to heaven. मुझे स्वर्ग में जाने का टिकट मिला. There are so many people who take baptism, adult baptism and can go to hell. इतने सारे जवानी में लोग बपतिस्मा लेते हैं और बाद में जाके वो लोग नरक में जाते हैं. Because they are living a disobedient life after that. क्योंकि वो लोग बिना आज्ञा के मानने वाले जीवन जी रहे हैं. Once you receive the Holy Spirit, एक बार पवित्र आत्मा मिल गया, you speak in tongues, तुम अन्य भाषा में बात करो, prophesy, भविष्यवाणी किए, that doesn't guarantee you that you can go to heaven. ये निश्चय नहीं कहता कि तुम स्वर्ग में ही जाने वाले हो. You have to be filled with the Holy Spirit every day. तुम्हें पवित्र आत्मा से प्रतिदिन भरे रहना चाहिए. Ephesians chapter 5 says, be filled with the Spirit. Ephesians का 5 कहता है कि तुम पवित्र आत्मा से भरे रहो. If there is some disobedience in my life, God will not give me the Holy Spirit. अगर मेरे जीवन में कोई आज्ञा नहीं मानने वाली बात है, प्रभु पवित्र आत्मा नहीं देगा. But what about the gifts? उपहार के बारे में क्या? The gifts will be there. सारे भेंट उपहार रहेंगे. Suppose I have a gift to preach. मान लो कि प्रभु ने हमें को गिफ्ट दिया है. I can still preach. प्रचार फिर भी कर सकता हूं. I can still sing. फिर भी गा सकता हूं. I can still say and speak in tongues. उसके बाद भी अन्य भाषा में बात कर सकता हूं. When you give a gift to somebody, you don't take it back. जब तुम किसी को कुछ उपहार देते हो तुम वापस उससे नहीं लेते हो. Suppose you given a gift to somebody on his birthday. मान लो किसी के बर्थडे के दिन, जन्मदिन के, तुमने किसको उपहार दिया. Suppose you given a nice watch. मान लो तुमने एक अच्छा सा घड़ी दिया. And after that he starts giving bad words to you. उसके बाद वो तुम्हें गंदी गालियां देने लग गया. Nobody will tell now please return my watch. कोई भी ऐसा नहीं कहेगा कि अभी तुम मेरा घड़ी वापस दे दो. No, he will say now keep the watch with you, doesn't matter, I'm not going to ask it back. वो कहेगा कि नहीं, तुम अपना घड़ी, मेरा घड़ी जो है तुम मेरे पास रखो, मुझे नहीं चाहिए. God can give us many good gifts. प्रभु तुम्हें बहुत सारे उपहार दे सकता है. He doesn't take it back. वो वापस नहीं लेता. But they are not anointed gifts. लेकिन वो अभिषेक किए हुए नहीं है. We can use gifts even for healing. वो लोग चंगा करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं. But God wants is that I should live a life of obedience to God. लेकिन प्रभु क्या चाहता है कि मैं ऐसा जीवन जियो जो प्रभु के आज्ञाकारी बने रहो. If I want to live a life of obedience to God, then God will give me the Holy Spirit. अगर मैं चाहता हूँ कि प्रभु की द्वारा आज्ञाकारी बने रहो तो प्रभु पवित्र आत्मा तभी देगा. Without the Holy Spirit, I cannot go on with God. पवित्र आत्मा के बिना प्रभु के साथ हम आगे नहीं बढ़ सकते. He said that if you take one step towards God, God will take 10 steps towards you. इसे वचन कहता है कि तुम एक कदम प्रभु की ओर बढ़ाओ, प्रभु 10 कदम बढ़ाएगा. The first commandment God gives us, Jesus said to a commandment is to take water baptism, to repent and take water baptism. पहली आज्ञा जो प्रभु ने दिया कि तुम पश्चाताप करो और पानी का बपतिस्मा लो. When I was young, I said, see, I've been baptized in as a small child, and why should I take baptism again? जब मैं जवान था तो मैं सोचता, मैं ये कहता था कि जब मैंने बचपन में ही बपतिस्मा लिया तो मैं वापस क्यों लूं? And what are all these people saying? Just take him and dipping in the water and bring him out. और ये लोग क्या कह रहे हैं कि बस ले लो उसको और पानी में डुबा दो और वापस बाहर निकालो. What is just a ritual? ये तो एक धार्मिक प्रथा हो गया है. So I never took baptism. तो मैंने कभी बपतिस्मा लिया ही नहीं था. I was about 17 or 18 years old that time. तकरीबन मैं 17 और 18 साल के आसपास था तभी. But then God told me, if you don't want to obey me, Jesus took baptism, even though he was a perfect man. फिर प्रभु ने मुझसे कहा कि यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया वो एक सिद्ध मनुष्य होने के बावजूद भी. Then God spoke to me and said, Jesus said in John chapter 3, except a man be born of the water and of the spirit, he cannot enter the kingdom of God.
तो यीशु मसीह ने योहन्ना के वचन के द्वारा मुझसे बात किया कि जब तक मनुष्य पानी और पवित्र आत्मा से बपतिस्मा नहीं लेता वो स्वर्ग में प्रवेश नहीं कर सकता. See, if I don't obey the first step, I cannot do the second step. अगर मैं पहला कदम पे मैं आज्ञाकारी नहीं तो मैं दूसरा कदम पे आज्ञाकारी नहीं बन सकता. If I don't obey the word of God, I'll have no interest to read the word of God. I'll have no interest to come to the meetings. My life will just be very wavered and just be loose life. अगर मैं दिलचस्पी नहीं लूंगा प्रभु के वचन को पढ़ने में, प्रभु के साथ आज्ञाकारी नहीं बने रहूंगा, कलीसिया में भी नहीं आऊंगा, मेरा जीवन एकदम लहर के समान यहां से वहां उड़ते रहेगा. So that's why God when I want to obey God sees an interest in me, then he helps me. तो प्रभु जब देखता है कि मेरे अंदर एक दिलचस्पी है प्रभु की आज्ञा मानने की, तो प्रभु देखता है और मेरी मदद करता है. He sang the song trust and obey. जैसे हमने गीत गाया कि भरोसा रखो और आज्ञाकारी बने रहो. There is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. दूसरा कोई मार्ग नहीं है प्रभु के अंदर खुश रहने के लिए, सिर्फ आज्ञाकारी बने रहो, प्रभु पर भरोसा रखो. Trust God and obey God. प्रभु पर भरोसा रखो और आज्ञा बने रहो. Whatever God tells you, obey him and God will do a work in your life. जो कुछ भी प्रभु तुमसे कहता है तुम उसकी आज्ञाकारी बने रहो और प्रभु तुम्हारे जीवन में कार्य करेगा. Then you'll have true happiness in your life. फिर तुम्हारे जीवन में एक सच्चा आनंद रहेगा. There'll be true joy. एक अच्छा आनंद रहेगा. Otherwise there won't be joy. नहीं तो एक आनंद नहीं रहेगा. You'll just be doing like a religious person, going to meetings, going to reading the Bible. There are so many people in so many churches who are just going as a routine. बहुत सारे एक धार्मिक लोग जो प्रतिदिन का उन लोग कलीसिया जाते हैं, बाइबल पढ़ते हैं, बस उन लोग का एक दिन प्रतिदिन का एक कार्य बन गया. The Holy Spirit is not there in their life. पवित्र आत्मा उनके जीवन में बिल्कुल नहीं है. They're going to church, they're going for the meetings, but the Holy Spirit is not there. वो लोग कलीसिया जाते हैं, मीटिंग जाते हैं, लेकिन पवित्र आत्मा उनके जीवन में बिल्कुल नहीं है. Because they have no interest to obey God. क्योंकि उनके अंदर प्रभु के लिए कोई दिलचस्पी नहीं है. The Holy Spirit is only given for those who want to be disciples. पवित्र आत्मा सिर्फ उनको दिया गया जो चाहते हैं कि वो लोग चेले बने. If you want to be a disciple, then you must take baptism and God will fill you with the Holy Spirit. अगर तुम चाहते हो कि प्रभु के लिए तुम चेले बनो, तुम पानी का बपतिस्मा लो, प्रभु की ओर आज्ञाकारी बने रहो. If you don't want to be a disciple, अगर तुम आज्ञाकारी नहीं बनना चाहते हो, चेले नहीं बनना चाहते हो, then there is no need for the Holy Spirit for you. तो फिर पवित्र आत्मा तुम्हारे लिए कोई जरूरत ही नहीं है. Because you don't want to obey God. क्योंकि तुम प्रभु का आज्ञा नहीं मानना चाहते. You want to do what you like. तुमको जो अच्छा लगे तुम करना चाहते हो. You love your sin. तुम अपने पाप से बहुत प्रेम रखते हो. You love all worldliness. सारे सांसारिक चीजों को प्रेम रखते हो. Such people, Holy Spirit is not required. ऐसे लोगों को पवित्र आत्मा का जरूरत ही नहीं है. Many people want the Holy Spirit for gifts. बहुत लोगों को पवित्र आत्मा उपहार के तौर पे चाहिए. They can preach to others. ताकि लोग दूसरों को प्रचार करे. They want to become famous. वो लोग बहुत मशहूर हो जाना चाहिए. Like the man when Jesus the time of the apostle Paul. जैसे apostle Paulus के समय. People, he was praying and laying hands of people and people were being freed with the evil spirits and a lot of things being done by the apostle Paul. Apostle Paulus के द्वारा बहुत सारे अच्छे काम हो रहे थे, लोग चंगे हो रहे थे उसके हाथों के द्वारा, तो बहुत सारे लोग उसके पास आ रहे थे तभी. There was one man, he said, he was a magician, he said, please give me the list, your gift, I will give you some money. So that, why he wanted the money? So he also wanted to become famous and wanted to become great. तो वहां पे एक जादूगर था सिमोन नाम का, वो कह रहा था कि मुझे थोड़ा पैसा दे दो ताकि मैं भी ये उपहार पा लूं और मैं भी बहुत महान हो जाऊं. Then the apostle Paul rebuked him and said, you are a very wicked man, you are under the power of the devil. तो अपोस्टल पॉलुस ने उसको डांटा और कहा कि तुम बहुत ही दुष्ट व्यक्ति हो और उसे चिल्लाया तुम एक शैतान हो. You want to become great and be live in a selfish way, that because this gift is not for you at all. वो कह रहा था कि तुम इसको एक स्वार्थी रूप में इस्तेमाल करना चाहता था कि तुम महान हो जाओ, ये उपहार तुम्हारे लिए नहीं है. See, God wants us to be free from selfishness or pride. प्रभु चाहता है कि सारे स्वार्थीपन और घमंड से हम लोग आजाद हो जाए. And if I want to live in a selfish life, I want to be a proud person, I don't want to humble myself, then God will not give me the Holy Spirit. तो यदि हम ऐसे ही चाहते हैं कि हम स्वार्थी जीवन जिए और घमंडी रहे, तो प्रभु हमें पवित्र आत्मा नहीं देगा. So as soon as are obeying God, first anything God tells you, obey. तो जैसे ही हम सुनते हैं प्रभु की ओर से कुछ आज्ञा, तुरंत हमको आज्ञा मानना है. It may start with a small thing. तुम एक छोटा चीज से शुरू कर सकते हो. When I was quite young, जब मैं जवान था, I found a spanner somewhere outside our house in the road. Spanner जो मैंने एक पकड़ देखा पाना जब मैं रोड पे जा रहा था तभी. I saw it lying on near the compound, so I took it and brought it home. तो मैंने उसको ले लिया रास्ते के और गिरा था और मैंने लेकर अपने घर पे लेके आया. And after some time, कुछ समय के बाद, my neighbor from the opposite building was started searching for that पकड़. तो मेरा जो पड़ोसी था वो दूसरे बिल्डिंग में था, तो वो ढूंढने लगा वो पकड़ कहाँ पे है. I should have gone and given it to him. मैं जाकर उसे दे देना चाहिए था. But I just kept quiet. लेकिन मैं बस चुपचाप रहा. That fellow searched and searched, but the पकड़ remained with me. वो व्यक्ति जो है ढूंढते रहा लेकिन वो पकड़ मेरे पास ही था.
After about 7 or 8 years, तकरीबन 7 से 8 साल के बाद, I became born again. मैं नया जन्म पाया. Then God reminded me. फिर प्रभु ने मुझे याद दिलाया. That pocket lying with you is not yours. You are a store. You are a, God doesn't like any robbers and thieves. वो जो पकड़ तेरे पास पड़ा है, तुम एक चोर हो, प्रभु चोर लोगों को पसंद नहीं करता. You go and return it back. जाकर तुम उसे दे दो वापस. I tried to say that small thing. What is there? Just let it be. तो मैं सोचा था कि ये छोटा चीज है, क्या है इसमें, रहने दो उसको. The Holy Spirit told me, every now and telling me, reminding me of that, that is not yours. Go and return it back. पवित्र आत्मा मुझे हमेशा याद दिला रहा था कि वो तेरा नहीं है, तू जाके उसको रिटर्न दे दे. Then I decided to, okay, I will do it. फिर मैंने निर्णय लिया कि ठीक है, मैं इसे करूंगा. But the neighbor of mine had gone away and left his house and gone somewhere. I didn't know where he had gone. लेकिन मेरा जो पड़ोसी था, वो पता नहीं घर छोड़ के कहीं दूसरे जगह पे चला गया था, पता नहीं कहाँ गया था. Then what to do? अभी क्या करूं? The Holy Spirit said, see, that neighbor of yours stays, works in this bank, and your brother in the church works in the same bank. पवित्र आत्मा के द्वारा मुझे पता चला कि ये जो व्यक्ति है, वो ब्रदर दूसरे ब्रदर के साथ में काम करता है, और वो व्यक्ति ब्रदर भी उधर ही काम करते हैं. Go and ask him. जाकर उससे पूछो. When I went and asked him. जाके मैंने उससे पूछा जब. He said, yeah, he works in this bank in Andheri East. तो उस भाई ने कहा कि हाँ, वो व्यक्ति जो है वही बैंक में काम करता है, वो अंधेरी ईस्ट में है. The Holy Spirit said, go and return it back. Go to the bank and return it. पवित्र आत्मा कहा कि तुम जाके उस बैंक में जाके उसको रिटर्न दे दो. All the way from Malad, I took that pocket in my bag and went to the bank. और मैं मलाड से उस बैंक में गया. Then I met him. मैं उससे मिला. I said, uncle. मैंने कहा, अंकल. I'm staying here. He could not hardly recognize because I was very small and become big. तो बहुत ही वो पहचान नहीं पा रहा था, क्योंकि मैं जब छोटा था, अभी मैं बड़ा हो गया. So this is the pocket that I have taken from you so many years back. I'm returning it back. तो मैंने कहा कि ये पकड़ मैंने बहुत साल पहले आपसे लिया था, लेकिन अभी मैं आपको रिटर्न दे रहा हूँ. He could not remember. You didn't know what to say. वो याद भी नहीं कर पा रहा था, अभी क्या बोलूँ. He just said something and he took it. वो बस कुछ कहा और उसने ले लिया. But my heart became free. लेकिन मेरा हृदय एकदम आजाद हो गया. See, we have to set things right. देखो, हमें सब चीजें जो है सही करना है. Otherwise, God is not going to give you the Holy Spirit. नहीं तो प्रभु जो है तुम्हें पवित्र आत्मा नहीं देगा. One pocket can take you to hell. एक पकड़ तुम्हें नरक में ले जा सकता है. Robbers don't go to hell. चोर लोग जो है स्वर्ग में नहीं जाएंगे. Thieves don't, liars don't go to heaven. झूठे लोग जो है स्वर्ग में नहीं जाएंगे. We can do a lot of ministry. तुम बहुत सारा सेवकाई कर सकते हो. But God said, only true. I have given you the Holy Spirit to tell you and lead you into all the truth. परमेश्वर कहता है कि मैंने तुम्हें पवित्र आत्मा द्वारा चलाया है, तुम सच्चाई में चलो. And I will give you the Holy Spirit. फिर तुम्हें मैं पवित्र आत्मा भी दूंगा. And God gave me the Holy Spirit. He filled me the Holy Spirit. He filled me with the gift of tongues also. प्रभु ने मुझे पवित्र आत्मा से भरा, उसने मुझे गानिया भाषा के उपहार भी दिए. And every day if we obey God, God will tell us something, quickly obey. प्रतिदिन जब प्रभु हमें कुछ कहता है, तो प्रभु को तुरंत आज्ञा माने. What is the difference between Old Testament and New Testament? पुराने करार नए करार में अंतर क्या है? The Old Testament, they didn't have the Holy Spirit inside them. पुराने करार के लोगों के अंदर जो है पवित्र आत्मा नहीं था. They would try to do the right thing. वो लोग कोशिश करते कि लोग सही करें. But always they would make mistake. लेकिन हमेशा वो लोग कुछ गलतियां करते थे. But here the Holy Spirit is there to help us, give us strength. लेकिन अभी हमें पवित्र आत्मा में दिया गया है ताकि हमें सामर्थ्य मिले. To do the right thing always. ताकि हम हमेशा सही काम करें. To listen to what God says. ताकि हम वही बात सुने जो प्रभु हमें कहता है. And to do His will. ताकि हम उसकी आज्ञा को माने. And to obey Him. और उसकी आज्ञा के अनुसार में चले. So that we will not sin anymore. ताकि हम फिर से पाप नहीं करें. Are we filled with such a anger in our heart always? क्या हम हमेशा ऐसे गुस्से से भरे हुए रहते हैं हमेशा? God will give us Holy Spirit free us from anger. प्रभु हमें पवित्र आत्मा देगा ताकि हम वो गुस्से से आजाद हो जाए. That is the spirit of grace. ये वो अनुग्रह का आत्मा है. Romans 6:14 we all know it says sin shall not have dominion master over you because not under law but under grace. रोमियो 6:14 कहता है कि आप तुम पे प्रभुता नहीं कर सकता क्योंकि तुम अनुग्रह में हो, तुम अभी नियम में नहीं हो. All sin. सारे पाप. Some people are under the this of pornography. बहुत सारे जो लोग हैं वो लोग गंदे चित्र देखने में लगे हुए हैं. All dirty dirty thoughts come. सारे गंदे गंदे विचार आते हैं उनको. Why has the Holy Spirit given to me? क्यों तुम्हें पवित्र आत्मा दिया गया है? To free me from the power. ताकि तुम उस सामर्थ्य से बाहर हो जाओ. Increasingly be free from the power. पूरी तरीके से तुम निकल जाओ उससे. God free me from telling lies. प्रभु ने मुझे आजाद कर दिया झूठ बोलने से. Telling all lustful thoughts. सारे जो शरीर के अवयव के जो सोच विचार. That is why the Holy Spirit has come to set us free. यही चीजों से पवित्र आत्मा हमें आजाद करने लाया है. Free from all sin. सारे तरीके के पाप से. When God points out certain wrong things, we must confess it. जब प्रभु तुम्हें कुछ पाप को दिखाता है तुम्हारे जीवन में, तुम्हें इसे अंगीकार कर लेना चाहिए. Some believers keep on watching all the bad TV programs and all the bad things on the mobile.
बहुत सारे जो विश्वासी लोग हैं वो लोग सारे तरीके के गंदे प्रोग्राम देखते हैं टीवी में और सारे गंदे चीजें देखते हैं मोबाइल में. The Holy Spirit let down, switch it off. पवित्र आत्मा क्या अभी तुम उसे बंद कर दो. That is obedience. ये है पवित्र आत्मा का आज्ञा कार्य. And God will fill you with the Holy Spirit. फिर तुम्हें पवित्र आत्मा से भरेगा प्रभु. Then the word of God will come to our mind. प्रभु का वचन तुम्हारे दिमाग में आएगा. That is how the Holy Spirit frees us. यही वो काम करता है प्रभु जो हमें आजाद करता है इस पाप से. In Romans chapter 8. रोमियो उसके आठवें अध्याय में देखते हैं. For what the law could not do, weak as was in the flesh. Verse number four. रोमियो उसका आठ उसके चार में. So now we can obey God's laws if we follow the Holy Spirit and no longer obey the old evil nature within us. इसलिए कि व्यवस्था की विधि हम में जो शरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं पूरी की जाए. यस. सो द होली स्पिरिट इज देयर द ओल्ड इन द ओल्ड कवेनेंट गॉड डिड नॉट देयर नॉट द होली स्पिरिट बिकॉज दे ओबेड व्हाटएवर देयर फ्लेशली डिजायर्स टोल्ड देम टू डू. तो प्रभु ने पुराने करार के लोगों को पवित्र आत्मा से भरा नहीं क्योंकि वो लोग उनके शरीर के जो अभिलाषा है उसके द्वारा वो लोग आज्ञा मानते जो वो शरीर कंट्रोल ऑफ द एंगर. उनके गुस्से पे कोई कंट्रोल ही नहीं था. दे ओनली हैड टू दे कुड नॉट किल बट दे कुड हैव बी एंग्री. वो लोग सिर्फ हत्या नहीं कर पाते लेकिन उन लोग गुस्सा हो जाते थे. दे यूज्ड टू फॉरगिव दे वुड नॉट फॉरगिव पीपल बट दे वुड नॉट किल देम. वो लोग क्षमा करते लेकिन पाप गुस्सा हत्या नहीं करते थे. दे वुड कीप ऑन लस्टिंग विद देयर आईज. वो लोग अभिलाषा आशा रखते थे सारे आंखों की अभिलाषा. दे वुड नॉट अडल्ट्री. लेकिन उन लोग व्यभिचार नहीं करते थे. आउटर थिंग्स दे वर नॉट ओके. बाहरी चीजों से वो लोग ठीक थे. बट इनर हार्ट वाज वेरी कंटामिनेटेड. लेकिन अंदर का जो हृदय है वो पूरी तरह से दे लव्ड अर्थली थिंग्स सो मच. सारा शरीर सांसारिक चीज से लोग बहुत प्रेम रखते थे. द लास्ट कमांडमेंट दे कुड नॉट कीप. दाउ शैल नॉट कोवेट. दे शैल नॉट डिजायर अदर थिंग्स. जो लास्ट का जो कमांडमेंट था 10 आज्ञा में से वो लोग उसको नहीं रख पाए कि तुम किसी भी चीज का तुम आज लोभ मत रखना. द होली स्पिरिट कम्स एंड टेक्स अवे द डिजायर फॉर ऑल अर्थली थिंग्स फ्रॉम आवर लाइफ. इट कम्स बेटर एंड बेटर एवरी डे. लेकिन पवित्र आत्मा अभी आया है ताकि हमारे अंदर से सारा जो अभिलाषा है सारे पाप निकाल कर हमारा जीवन बेहतर से बेहतर हो जाए. That is why we must always ask for the Holy Spirit in our own life. इसीलिए हमें हमेशा अपने जीवन में पवित्र आत्मा के लिए मांगना चाहिए. If you want to be a disciple of Jesus Christ, the Holy Spirit is for you. अगर तुम चाहते हो कि प्रभु यीशु मसीह का तुम चेले बनो तो पवित्र आत्मा तुम्हारे लिए ही है. And that is what I should ask the Lord every day. और यही हमें प्रतिदिन प्रभु से मांगना चाहिए. And Jesus said the Father loves to give me the Holy Spirit. यीशु मसीह कहता है कि पिता बहुत ही प्रेम रखता है कि तुम्हें पवित्र आत्मा मिले. If a child asks for the father for a bread, will he give him a stone? एक बच्चा अगर अपने पिता से रोटी मांगता है तो क्या उसे पत्थर देगा? If a child asks the father for a fish, will he give him a snake? अगर एक बच्चा अपने पिता से मांगता है मच्छी के लिए तो क्या उसे वो सांप दे देगा? Bread and fish and eggs are basic things in life. ये मच्छी और ये रोटी और ये जो अंडे ये साधारण चीजें हैं जीवन के. If the Holy God, if we don't have the Holy Spirit, we have not come to basic level. अगर तुम्हारे अंदर पवित्र आत्मा नहीं है तो तुम बेसिक लेवल जो है वो मसीह का वो नहीं उस पे नहीं आएगा. You cannot live a victorious life. तुम एक विजय वाला जीवन नहीं जी सकते. We are still in KG class. तुम अभी तक तुम केजी में जी रहे हो. After 20 years of becoming believer, you can still remain in KG. तुम 20 साल विश्वास में जीने के बाद भी तुम अभी भी केजी स्टैंडर्ड में ही रह सकते हो. There are so many believers after 20-25 years, they don't go beyond KG. इतने सारे विश्वासी लोग हैं 20-25 साल के बाद भी वो लोग अभी भी वो लोग केजी के ऊपर आ ही नहीं पाए. They can do a lot of ministry. बहुत सारा सेवकाई कर सकते हैं. They can be head of evangelical union, RZIM and this and that, Gideons. But they will not be, they are not, God has not given them the Holy Spirit. वो लोग बहुत सारे अलग अलग जो भाग है RZIM और बहुत सारे अलग अलग तरीके के हेड बन सकते हैं लेकिन वो लोग अभी तक उसी की स्टैंडर्ड में वो लोग पवित्र आत्मा से Because नहीं they not been obedient to God. वो इसलिए क्योंकि उन लोग प्रभु की ओर आज्ञाकारी नहीं है. If you are not obedient, if I once received the Holy Spirit and I start disobeying, then I come down. एक बार हमने आज्ञा माना और उसके बाद में आज्ञाकारी नहीं है तो हम पीछे पीछे नीचे आ रहे जा रहे हैं. Have you seen the game Snakes and Ladders? क्या तुमने वो सांप सीढ़ी का गेम देखा है? When we were young, we used to play snakes and ladders. जब हम लोग छोटे थे जवान थे तभी हम लोग सांप सीढ़ी बहुत खेलते थे. You go high, high, high. तुम ऊपर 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 जाते हो. And then sometimes ladder you go high. तुम फिर सीढ़ी चढ़ के ऊपर जाते हो. Once you go and touch a snake, you come right down. एक बार वो सांप तुम्हें काट लेता तुम सीधा नीचे आ जाते हो. There are many believers. See, once you go in our schools, once you go to 8th standard, you suddenly don't come to 1st standard.
तो तुम अगर समझो आज शरण आठवीं कक्षा में तो तुम अचानक से तुम नीचे वाले शरण में नहीं आते हो But a believers, if you don't obey God, you come really down. लेकिन विश्वासी होने के बाद तुम अगर प्रभु के आज्ञाकारी नहीं हो तुम सीधा नीचे आ जाओगे Today, I don't want to obey God. आज हमने सोचा कि मैं प्रभु की आज्ञा नहीं मानूंगा What will happen to me? क्या होगा मेरे साथ I'll come right down. मैं सीधा नीचे आ जाऊंगा To come to zero level. सीधा शून्य में आ जाऊंगा That is why God says always obey. इसलिए प्रभु कहता है तुम हमेशा आज्ञाकारी बने रहो Ezekiel chapter 18 is a wonderful chapter to read. Ezekiel उसका 18वां अध्याय बहुत ही खूबसूरत चैप्टर है तुम पढ़ो उसे He said the soul that sin shall die. वो कहता है कि जो प्राण पाप करेगा वो मर जाएगा If there is a righteous man. अगर एक धार्मिक व्यक्ति है And he does all sort of good deeds. वो अच्छे-अच्छे काम कर रहा है समझो Then he backslides. वो पीछे हटता है समझो फिर And he does all bad things. और सारे गंदे काम करता है And does not repent from it. और वो पाप से फिर मन भी नहीं फिराएगा What will happen to him? उसके साथ क्या होगा That soul will die. He'll go to hell. वो जो प्राण है वो मर जाएगा और सीधा नरक में जाएगा And is all the good things that he has done will not be remembered at all. और ये सारे जो तुम्हारे अच्छे-अच्छे काम है वो बिल्कुल भी याद नहीं किए जाएंगे But he said if there is such a bad man. लेकिन अगर समझो एक बहुत ही गंदा व्यक्ति है He did all the bad things, murders and adulteries and all lived such a bad thing. सारे मर्डर हत्या किया उसने सारे व्यभिचार किए सब गंदे गंदे काम किए समझो But suddenly towards the end of his life he repents. उसके जीवन के अंतिम क्षणों में समझो अचानक से उसने क्षमा की पश्चाताप किया And he fears God and starts doing good. और प्रभु का भय रखते हुए उसने भला काम करने लगा And God said I will forget all his past and remember only the good things that he has done. परमेश्वर कहेगा कि मैं सारा इसका पुराना पाप छोड़ भुला जाता हूं और अभी अच्छे-अच्छे चीजों को याद रखता हूं And he'll go straight to heaven. और फिर वो सीधा स्वर्ग में ही जाएगा And he'll close to me. फिर मेरे करीब रहेगा This is God's ways. यही प्रभु का मार्ग है It all depends upon your current condition. ये सब कुछ तुम्हारे परिस्थिति पर निर्भर करता है You must have been a good believer one year back. वो सर तुम अभी अच्छे एक साथ विश्वासियों के पहले thoroughly backslidden out of fellowship with God. तुम पूरी रीति से तुम अभी पीछे हट गए हो प्रभु के साथ संगति खो दियो सो मेनी बिलीवर्स हु आउट ऑफ फेलोशिप विद गॉड इतने सारे विश्वासी लोग हैं वो लोग प्रभु के संगति से बाहर हो गए एंड दैट इज द रीजन गॉड सेंड्स दिस कोरोना वायरस ऑल ओवर द वर्ल्ड यही कारण है कि प्रभु वो सारे ये जो कोरोना वायरस अपने संसार में भेज रहा है प्लीज कम टू योर सेंसेस योर लाइफ इज वेरी शॉर्ट तुम अपने सोच विचार में आ जाओ प्रभु तुम्हारा जीवन बहुत छोटा है मेनी पीपल थिंक आई कैन गो टू अमेरिका आई कैन गो टू अलास्का आई कैन गो टू जापान रोम हियर एंड देयर एंड एंजॉय लाइफ बहुत लोग कहते हैं कि मैं अमेरिका जाऊंगा अलास्का जाऊंगा यहाँ वहां जाऊंगा पूरा जीवन का मजे उठाऊंगा आई कैन बाय दिस फ्रॉम द मॉल एंड ऑल दिस मॉल्स आर क्लोज द फ्लाइट्स आर क्लोज व्हाट यू विल डू मैं ये मॉल से खरीदूंगा सारा मॉल खत्म हो गया है और सारा फ्लाइट्स बंद हो रहा है तुम अभी क्या करोगे सपोज यू डाई व्हाट विल हैपन मान लो अगर तुम आज मर जाते हो क्या होगा एट लीस्ट नाउ इज द टाइम फॉर यू टू थिंक अबाउट गॉड कम से कम अभी तो समय है तुम प्रभु के बारे में सोचो स्टॉप वॉचिंग ऑल द मूवीज एंड सीरियल्स सारा जो मूवी सीरियल तुम देखना बंद कर दो दे आर सो डियर टू योर हार्ट तुम्हारे हृदय के कितने करीब हो गया है रिमेंबर गॉड प्रभु को याद करो नो टाइम टू रीड द बाइबल तुम्हारे पास समय ही नहीं बाइबल पढ़ने का टाइम एट होम प्लीज ओपन द बाइबल एंड रीड इट अभी तुम्हारे पास समय है प्लीज तुम बाइबल पढ़ के पढ़ो ओपन करके रिपेंट पश्चाताप करो डोंट से दैट आई वाज कमिंग टू सीएफसी आई एम कम टू बीसीएफ गॉड सेज सो आई एम सीइंग आई नो व्हाट योर लाइफ इज तुम ये मत कहो मैं सीएफसी आ रहा हूँ बीसीएफ आ रहा हूँ प्रभु कहता है मैं तुम्हारा जीवन देख रहा हूँ तुम्हारा जीवन क्या है आई नो व्हाट योर एम एंड योर डिजायर्स आर मैं जानता हूँ कि तुम्हारा अभिलाषा तुम्हारी इच्छा क्या है यू कैन फूल ऑल द ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन द चर्च तुम सारे भाई बहनों को तुम मूर्ख बना सकते हो कलीसिया में बट यू कैन नॉट फूल गॉड तुम प्रभु को मूर्ख नहीं बना सकते देन वी मस्ट रिपेंट फिर तुम्हें पश्चाताप करना है दिस इज द टाइम फॉर अस टू रिपेंट यही समय है हमें पश्चाताप करना है व्हेन जीसस टोल्ड तो यीशु मसीह ने कहा दे टोल्ड अबाउट पीपल हु हैड व्हेन हेरोड हैड डिस्ट्रॉयड एंड किल्ड पीपल देन जीसस सेड सी ऑल दीस पीपल मोर विकेड देन द रेस्ट ऑफ द पीपल लिविंग हियर जब लोगों ने कहा कि हेरोद ने बहुत सारे लोगों का नाश किया और ये सारे गंदे काम किए तो यीशु मसीह ने कहा कि ये सारे लोग इससे भी बेकार थे क्या जीसस सेड अनलेस यू रिपेंट यू विल ऑल पेरिश यीशु मसीह ने कहा जब तक तुम पश्चाताप नहीं करोगे तुम नाश हो जाओगे एंड दैट इज व्हाई दीस डिसिपल्स ऑलवेज रिपेंटेड फ्रॉम ऑल द थिंग्स दैट दे आर रॉन्ग थिंग्स दैट दे वर डूइंग इसीलिए ये सारे जो चेले थे वो लोग पश्चाताप करते थे सारे जो गलत चीज उन लोगों ने किए उससे एंड दे वर फिल्ड विद द होली स्पिरिट और वो लोग पवित्र आत्मा से भरे हुए थे देयर वाज जॉय एंड हैप्पीनेस इन देयर लाइफ उनके जीवन में एक आनंद था खुशी था द फियर वेंट अवे सारा भय निकल गया माय लाइफ इज इन द हैंड्स ऑफ गॉड मेरा जो जीवन है प्रभु के हाथों में यू डोंट हैव टू बी वेरी एजुकेटेड तुम्हें बहुत पढ़ा लिखा नहीं जरूरत है यू हैव टू हैव अ डिवोशन दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आर वी वॉकिंग विद द लॉर्ड ऑलवेज तुम्हें एक भक्ति की जरूरत है कि वो सबसे मुख्य क्या तुम प्रभु के साथ प्रतिदिन चल रहे हो देयर वाज अ स्टोरी कॉल्ड अबाउट जॉन वेस्ली एक कहानी है एक व्यक्ति के बारे में जॉन वेस्ली ही वाज अ फेमस मेथोडिस्ट प्रीचर ही स्टार्टेड द मेथोडिस्ट मूवमेंट वो एक मेथोडिस्ट का ही उसने पूरा कलीसिया शुरुआत किया था ही वांटेड टू लिव अ होली लाइफ वो चाहता था कि एक पवित्र जीवन जिए बट ही डिडंट हैव द होली स्पिरिट विद हिम लेकिन उसके अंदर जो है पवित्र आत्मा नहीं था वन डे ही वाज ट्रैवलिंग इन द शिप वो एक जहाज में सफर कर रहा था इट वाज कमिंग फ्रॉम अमेरिका टू इंग्लैंड और वो अमेरिका से इंग्लैंड की ओर आ रहा था एंड देयर वाज अ बिग स्टॉर्म एंड द शिप वाज गोइंग ऑलमोस्ट अबाउट द वेव्स आर कमिंग इनसाइड द शिप और बहुत बड़ा आंधी तूफान आया वहां पे और सर जो लहरें है वो पानी
जाज में आने लग गए. And everybody was frightened. सब लोग घबराहट से डर गए. But there were a small group of godly people who were poor people. They were the Moravians. They were going in one corner and thanking and praising God. और लेकिन वहाँ पे ऐसा एक छोटा सा गरीब लोगों का एक झुंड था जो विश्वासी लोग थे और प्रभु को वो लोग झुंड में आके प्रार्थना कर रहे थे और प्रभु को धन्यवाद दे रहे थे. So they went and asked, "Why are they singing and praises to God when you should pray to God, to cry out to God to save us?" वो लोग कह रहे थे कि तुम प्रभु को क्यों तुम स्तुति कर रहे हो धन्यवाद दे रहे हो जबकि तुम्हें प्रभु को मांगना चाहिए मदद के लिए कि प्रभु को मदद प्रभु से मदद मिले. So they said, "We are saying that if death comes suddenly, we will go straight to heaven." वो लोग प्रभु को स्तुति और आराधना इसलिए कर रहे थे कि जब मरण उनके जीवन में आएगा अभी तो वो लोग सीधा स्वर्ग में ही जाएंगे. So we are just thanking God. तो वो लोग सिर्फ प्रभु को धन्यवाद दे रहे हैं. Maybe this is the time to go to heaven. हो सकता है कि यही समय है कि तुम स्वर्ग में जाओ. When they said this reply, John Wesley's life completely changed. जब उन लोगों ने ऐसा जवाब दिया तो जॉन वेस्ली का जो जीवन है पूरी तरह से बदल गया. His life was filled with the Holy Spirit. उसका जीवन पूरी तरह से पवित्र आत्मा से भर गया. He began to live for God with a new earnest, and he was anointed by the Holy Spirit. और वो पूरे उल्लास के साथ प्रभु के लिए जीने लग गया और पवित्र आत्मा से भर गया. It's only Holy Spirit can change our lives. ये सिर्फ पवित्र आत्मा ही तुम्हारे जीवन को बदल सकता है. Every job that we can do will be joyful. हर एक काम जो तुम करते हो वो तुम आनंद से करोगे. We will have the strength. हमारे पास वो एक सामर्थ आ जाएगा. The joy of the Lord is our strength. प्रभु का आनंद हमारे लिए सामर्थ है. Every day God will give us the strength to go through every situation. हर एक दिन प्रभु हमें वो सामर्थ देगा कि हर एक परिस्थिति हम जा सके. God will prepare us for the coming of Jesus Christ. प्रभु हमें तैयार करेगा कि यीशु मसीह के आने का हम लोग तैयार हो जाए. You and I should be prepared every day. आप और मैं प्रतिदिन प्रभु के लिए तैयार रहने चाहिए. When we say we'll be prepared little later. कभी कभी लोग कहते हैं कि हम लोग बाद में तैयार रहेंगे. Long time is there for Jesus to come. I've got a young age. I've got long time to live and die. हम लोग कहते हैं कि अभी मेरे पास जवानी का समय है. अभी मेरे पास बहुत समय है. यीशु मसीह कब आएगा बहुत समय है हमारे पास जीने के लिए. But that should not be this. We should say, the Lord said, you must be prepared. I'll be coming anytime. ये हमारा सोचना नहीं होना चाहिए. प्रभु कहता है कि वो कभी भी आने वाला है. हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए. Children of God should be prepared every day. प्रभु के जो बच्चे हैं वो हमेशा तैयार रहने चाहिए प्रतिदिन. Lord, I've forgiven everybody. प्रभु मैंने सबको माफ किया है. Lord, I'm in fellowship with you. प्रभु मैं आपके साथ संगति में हूँ. So if I die today, Lord, I want to be with you. प्रभु मैं आज अगर मरता हूँ मैं प्रभु आपके साथ जीना चाहता हूँ. But many of us are so busy with our world and our work and this and that, we have no time to get ready. लेकिन हमारे सब लोग जो है बहुत सारे लोग व्यस्त हो गए. उनके पास समय नहीं है प्रभु के लिए तैयार रहने. The Holy Spirit has come to make you and me ready to see Jesus Christ. पवित्र आत्मा आया है ताकि आप और हम तैयार हो जाए प्रभु यीशु मसीह के आने के लिए. When we all come for the meeting today, we all make ourselves ready, isn't it? जब हम लोग कलीसिया में आते हैं तो उससे पहले हम लोग तैयार हो जाते हैं तभी आते हैं ना. Or do we just get up from the bed and come walk straight over here? या तो फिर हम लोग सीधा अपने बेड से उठते हैं और सीधा उठ के यहाँ पे आते हैं क्या? What do we do? कि हम लोग क्या करते हैं? We clean our face. अपने मुंह को धोते हैं. How we get up in the morning is in a good sight if you look in the mirror. जब हम लोग उठते हैं क्या वो अच्छा नजारा होता है? हम लोग जब उठते हैं आईने में देखते हैं. Eyes are swollen. आंखें सूजी होती है. Hair is like this and all different ways. बाल सब बिखरे हुए थे यहाँ वहाँ. Or spit may be on our face also. और सारा मुंह से जो थूक है वो भी यहाँ वहाँ लगा हुआ है. Or crumpled clothes. और कपड़े भी सब उतरे मुड़े. Smelling. मुंह भी सब भास आता है. What we have to do? हमें क्या करना पड़ता है? Clean, wash. धोना पड़ता है, साफ होना पड़ता है. That's what the Holy Spirit tells us. Clean and wash yourself. पवित्र आत्मा वही हमें कहता है कि तुम साफ हो जाओ, शुद्ध हो जाओ. Clean your mouth from all dirty words. अपने सारे जो गंदे शब्द से तुम शुद्ध हो जाओ. Rude, angry words. सारे कड़क और कठोर जो शब्द है वो tell us. वो हमें कहेगा. Soon as something wrong is there, clean it up. जैसे ही कुछ गलत होता है तुरंत वो कहेगा तुम उसे साफ कर दो, सही करो. It's an operation cleanliness. जैसे हम कहते हैं कि वो ऑपरेशन है साफ सफाई का. We have know this in India with this क्या है? स्वच्छ भारत. स्वच्छ भारत अभियान. जैसे इंडिया में भी कहते हैं कहावत की स्वच्छ भारत अभियान. We have to keep our hearts and lives clean first. हमें हमारा जो हृदय और हमारा जीवन को पूरी तरह से साफ करना चाहिए. Those who are clean and ready, they can come for the meeting. जो लोग साफ है और तैयार हो गए वो लोग कलीसिया में आ सकते हैं. If you are not clean and ready for the Lord comes and says, "So dirty," the Lord will not take you. अगर प्रभु आएगा जब तुम वो देखेगा कि तुम रेडी नहीं हो प्रभु के लिए तो उन्हें नहीं लेके जाएगा. You cannot have fellowship with them also. तुम उनके साथ संगति भी नहीं रख सकते. If you go like that to the office without any combing, just like that, the boss will tell, "Please don't come and sit with me." अगर तुम दफ्तर में जाते हो बिना तुम बाल बनाए या तुम बिना तैयार हो बॉस कहेगा तुम वापस दफ्तर में मत आओ, तुम जाओ घर पे. That is if sin is in your life, God will not have fellowship with you at all. ये वैसे ही है जब पाप तुम्हारे जीवन में है तो प्रभु तुम्हारा संगति नहीं रखेगा. God loves you to be clean.
प्रभु प्रेम रखता है कि तुम साफ हो जाओ. Keep on cleaning yourself. अपने आप को लगातार साफ करते रहो. How much evil is there? God, the Holy Spirit can clean up our lives completely. जितने भी बुराई है तुम्हारे जीवन में, पवित्र आत्मा है तुम्हारे लिए साफ करने में. You can say, Lord, I better get angry very soon. तुम कहते हो कि नहीं प्रभु, मैं बहुत जल्दी गुस्सा हो जाता हूँ. Do it, God will clear, remove all anger from your life. तुम प्रभु के लिए रहो तो प्रभु तुम्हारे जीवन से सारा गुस्सा निकाल देगा. Step by step. एक एक कदम लगा के. Many wives say, I cannot listen to my husband. They just keep on back answering their husband. बहुत लोग कहते हैं कि मैं अपने पति को बिल्कुल सुन नहीं सकती हूँ, मैं उनका उल्टा जवाब दे देती हूँ. But the Holy Spirit can change your life. लेकिन पवित्र आत्मा तुम्हारे जीवन को बदल सकता है. If you want to be ready, otherwise you will not be ready. अगर तुम चाहते हो कि तैयार रहो तो तुम रेडी नहीं रहोगे. Husbands have to love their wives. पतियों को अपने पति से, पत्नी से प्रेम रखना है. Take care of them. उनका ख्याल रखो. Love them. उनसे प्रेम रखो. Children have to be obedient to their parents. छोटे बच्चों को अपने माता पिता का आज्ञाकारी बने रहना है. By the Holy Spirit. कैसे? पवित्र आत्मा के द्वारा. So Lord, please help me. हमें कहना है प्रभु मेरी मदद कर. We can live as Jesus lived. हम वैसा जी सकते जैसे यीशु मसीह जिए. All our bad habits also can go. सारा हमारा गंदी आदतें भी निकल सकता है. We come late so often. हम कितने बार लेट आते हैं दफ्तर में और कलीसिया में भी. What is the reason of that? इसका कारण क्या है? We are not filled with the Holy Spirit. तुम पवित्र आत्मा से भरे हुए नहीं हो. We are giving some excuse. तुम कुछ बहाना लगाते हो. God told me, don't give any excuse. परमेश्वर कहता है कि तुम मुझे कुछ बहाने मत बताओ. If you are lazy, say I am lazy. तुम आलसी हो तो कहो तुम आलसी हो. If you are greedy, say you are very greedy. तुम अगर लालची हो तो तुम कहो तुम लालची हो. I like food very much. मुझे खाना बहुत पसंद है. Lord, please save me. प्रभु मेरी मदद कर. The Lord will save us. प्रभु तुम्हें मदद करेगा. But you try to say no, give an excuse, God, nothing can be done for you. तुम कहोगे कि नहीं मैं कुछ बहाना बनाऊंगा, प्रभु तुम्हारे लिए कुछ नहीं करेगा. God loves people who are honest. प्रभु जो लोग ईमानदार हैं उनसे प्रेम रखते हैं. We must come to God as zeros. हमें एक शून्य के समान प्रभु के सामने आना है. What is a zero? Then some word is known as dummy. Dummy means you know nothing. शून्य का मतलब क्या है? अलग अर्थ में यह है कि जिसके अंदर कुछ भी नहीं है. Start from the very beginning. Say I'm a dummy. शुरुआत करो कि प्रभु मैं कुछ भी नहीं हूँ. There is a nice book called Microsoft Word for Dummies. जैसे एक किताब है Microsoft Book जिसके डमी के लिए, मतलब जो कुछ भी नहीं जानते. People know nothing. जो लोग जिसको कुछ भी नहीं पता. For zeros. जो शून्य लोग हैं. Lord says, please come to me as a zero. प्रभु कहता है तुम मेरे पास प्लीज आओ ऐसे एक शून्य के समान. I know nothing. मुझे कुछ भी नहीं पता. I will teach you. मैं तुम्हें सिखाऊंगा प्रभु. God teaches us we can become a hero because of God's help. प्रभु हमें सिखाएगा क्योंकि हम प्रभु की मदद के द्वारा हम हीरो बन सकते हैं. God will don't be a hero in your own eyes. अपने नजरों में तुम हीरो मत बने रहो. So many people praise themselves. I am like this, I am like that, I did this. God said, Lord, I have done whatever I did by the grace of God. बहुत लोग कहते हैं अपने आप को प्रस्तुति करते हैं कि मैंने ऐसा किया वैसा किया. हमें कहना है प्रभु के अनुग्रह के द्वारा जो कुछ किया. Apostle Paul did so many good things. He said, by the grace of God, God has done this in my life. Apostle Paul कहता है मैंने इतने सारे भले काम किए प्रभु के अनुग्रह के द्वारा. All the other things which I sought in this world, all the education, all things are just but rubbish. वो कहता है कि सारे जो मैंने जीवन संसार में पाया है, पढ़ाई और एक चीज, ये सब कुछ कूड़े कचरे के समान है. The God will give us the Holy Spirit to help us in every area of our life. प्रभु हमें पवित्र आत्मा से भरेगा, हमारे जीवन के हर एक क्षेत्र में मदद मिलेगा. To free us from every sin. हमें हर एक पाप से आजाद मिले. Because that is why Jesus came for you and me. इसीलिए तो यीशु मसीह आपके लिए मिले. To free us from all sin. सारे पाप से हमें आजाद मिले. All gossiping, all backbiting. सारा गपशप करना, पीठ पीछे बात करना. We say that you know a tongue, my tongue, I cannot tame. कुछ लोग कहते हैं मेरा जबान पे मैं लगाम ही नहीं लगा सकता. Keep on talking and talking. लगातार बात करते रहता हूँ. But guys, the Holy Spirit can tame every tongue. लेकिन पवित्र आत्मा तुम्हारे जबान पे लगाम कर सकता है. Instead of gossiping and backbiting, we can start praising God. तुम गपशप करने, पीठ पीछे करने बजाय तुम प्रभु की स्तुति करो. We can start praying for others. दूसरों के लिए तुम प्रार्थना करो. Instead of bad thoughts, good thoughts can come. गंदे विचार के बजाय तुम अच्छे विचार लेके आओ. That is why the Holy Spirit is given to us. इसीलिए तो प्रभु ने पवित्र आत्मा दिया हमें. When the disciples were filled with the Holy Spirit, said, "This is like heaven to us." जब चेले लोग पवित्र आत्मा से भर गए तो वो लोग कहे ये हमारे लिए एक स्वर्ग के समान है. If you come and kill us also, we don't mind. तुम आकर मेरी हत्या करो तो भी मुझे कुछ नहीं. We already got heaven with us. हमारे पास सीधा हम स्वर्ग में मिल गए. That is what happens when you receive the Holy Spirit. यही होता है जब हम पवित्र आत्मा से भर जाते हैं. We become people of inheritance of heaven. हम स्वर्ग के जो विरासत के लोग हो जाएंगे. We don't mind leaving any church. हमें कोई भी कलीसिया छोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा. I want to have fellowship with Jesus. मैं प्रभु के साथ संगति में रहना चाहता हूं. And that once we taste the Lord, say, Lord, I want to live with you always. And live for you and work for you. और जब हम ये चक लेंगे तो हम कहेंगे प्रभु मैं आपके साथ संगति रहना चाहता हूँ, आपके साथ जीना चाहता हूँ, आपसे प्रेम रखना चाहता हूँ. And that is a wonderful life in the Holy Spirit. यही एक खूबसूरत जीवन प्रभु. So all of us have to be filled with the Holy Spirit. This is compulsory. तो हम सभी के लिए ये बहुत ही compulsory है कि हम सभी लोग पवित्र आत्मा से भरे जाएं. It is not an advanced life. ये एक एडवांस तरीके का जीवन नहीं है. Many people think that we have received the Holy Spirit. बहुत लोग ऐसा सोचते हैं कि वो लोग पवित्र आत्मा मिल गया उनको. Like many people think that they are already born again. जैसे बहुत लोग सोचते हैं कि वो लोग नया जन्म पा लिया है.
Somebody, then I ask them, when were you born again? जब मैं उनको पूछता हूँ, तुमने नया जन्म कब पाया? They don't know. Was there a change in your life? उनको पता ही नहीं, क्या तुम्हारे जीवन में कुछ बदलाव आया? Most people who go to churches in my relatives, they say that they are believers, they're going to go to heaven. बहुत सारे मेरे जो रिश्तेदार लोग हैं, वो लोग कलीसिया जाते हैं, वो कहते हैं, मैं लोग स्वर्ग में जाने वाले हैं. But the fact is, Jesus said, very few people are going to go to heaven. लेकिन ये सच्चाई ये है कि बहुत ही कम लोग हैं जो स्वर्ग में जाने वाले हैं. They say, this person has got died and got to heaven. वो लोग कहते हैं कि ये व्यक्ति मर गया, अभी वो स्वर्ग में जाएगा. But nobody says, this person died and went to hell. लेकिन कोई ऐसा नहीं कहता कि ये व्यक्ति मर गया, अभी वो नरक में जाएगा. This is a heavenly person, स्वर्गीय. वो कहते हैं कि स्वर्गीय व्यक्ति है. But the person is so wicked, so bad, but they all go to, they are say, people are going to, they deceive themselves. ये व्यक्ति लोग इतना दुष्ट है, इतने बुरे थे, लेकिन फिर भी उन लोग अपने आप को धोखा देते हैं और कहते हैं Because he has done some good thing, he is going to heaven. वो लोग कहते हैं ये कुछ अच्छा काम किया, इसलिए वो लोग स्वर्ग में जाएगा. See, there are so God's own people got destroyed. देखो प्रभु के खुद के लोगों को प्रभु ने नाश किया. Because they disobeyed. ये इसलिए क्योंकि उन लोग ने आज्ञा नहीं माना. His own children of Israel, all of them were perished. उसके खुद के जो इजरायली लोग, उन लोग ने नाश हो गए क्योंकि उन लोग ने आज्ञा नहीं माना. We cannot say that we are coming to CFC, we are doing this, going for conference meeting, because of that God will excuse us. हम ये नहीं कह सकते कि मैं CFC में हूँ, मैं कलीसिया जाता हूँ, कॉन्फ्रेंस जाता हूँ, मीटिंग में, हाँ प्रभु हमें बचाएगा नहीं. See, our conscience should be clear before God and before men. हमारा जो विवेक है वो साफ होना चाहिए मनुष्य के सामने, प्रभु के सामने. Apostle Paul said, I always maintain a clear conscience before God and before men. Apostle Paulus कहता है कि मैं हमेशा प्रभु के सामने और लोगों के सामने मैं अच्छा विवेक रखता हूँ, साफ. That's why God filled him with the Holy Spirit. इसीलिए उसने पवित्र आत्मा से भरा रहा. And then he was filled with the power of God. और वो प्रभु के सामर्थ से भरा हुआ था. That's how we should walk every day. हमें ऐसा ही प्रतिदिन जीना है. And if we don't want to walk, it's a very pathetic life. अगर हम नहीं चाहते कि ऐसा जीवन जाए तो हमारा जीवन बहुत ही बेकार हो जाएगा. You can enjoy all the good things of this world. तुम संसार के अच्छी चीजों का मजा ले सकते हो. But all the good things of the world are going to go. लेकिन ये सारा अच्छा चीज संसार का Look at all the rich people. देखो तुम अमीर लोग सब रहे. Now they are the ones who suffer the most. अभी वो ऐसे लोग हैं जो बहुत ही दुख उठा रहे हैं अभी. I cannot go for holidays. वो लोग हॉलीडे मनाने नहीं जा सकते. I cannot have a grand wedding. वो लोग बहुत ही अच्छा शानदार. I cannot have a big birthday party. एक बड़ा सा बर्थडे पार्टी नहीं रख सकते. This is the lifestyle of all worldly people, people who do not know God. ये ऐसे जीवन शैली है, ऐसे लोगों का, संसारिक लोग जो प्रभु को नहीं जानते. And this is the lifestyle of most believers. और दुख की बात तो ये है कि बहुत सारे विश्वासी लोगों का भी जीवन ऐसा बन गया. Including many people in the CFCs also. कलीसिया जो CFC है उसमें भी बहुत सारे लोग ऐसा बन गया. Their heart is not for God, heart is for the world. उनका जो हृदय है वो प्रभु के लिए नहीं है, उनका हृदय संसार के लिए हो गया. So Lord, please change my heart, Lord, I want to live for you. हमें कहना है प्रभु प्लीज आप मेरे हृदय को बदलो, मैं आपके लिए जीना चाहता हूँ. God, everything that I want to say, I want to pray, I want to live, I want to do everything that is pleasing in your sight. हमें कहना है प्रभु मैं हर एक चीज वो करूँ, आपके लिए करूँ और आपको ही प्रसन्न करूँ. And that's why God has given us the Holy Spirit. और प्रभु ने इसीलिए हमें पवित्र आत्मा दिया है. And they will be the happy people. और ये लोग हैं जो एकदम खुशहाल लोग रहे. God will say, well done, the good and faithful servant. प्रभु कहेगा कि अच्छा किया तुमने, एक विश्वासी सेवक. It's better to hear the applause of God rather than the good things from other believers. प्रभु के द्वारा जो है तुम्हें तारीफ मिलना बेहतर है या कि दूसरे लोग से द्वारा. What is the use of getting the Jesus said, what does it profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? यीशु मसीह कहता है कि एक मनुष्य को क्या लाभ होगा और उसने पूरा संसार को पा लिया लेकिन अपना प्राण खो दिया तो. This world we have to live for a very short time. ये जो संसार है मैं इसमें बहुत समय, छोटे समय के लिए जीना है. We have to live for millions and crores of years after we die. लेकिन हमें करोड़ों और अरबों सालों तक जीना है अपने मरने के बाद. That's why the Holy Spirit has come to prepare us and change us in this life. इसीलिए पवित्र आत्मा आया है ताकि हमें तैयार करे और बदले उसके जीवन. You and I have to be prepared every day. आपको और हमें प्रभु प्रतिदिन तैयार रहना है. Today what is the date? 15th. आज दिन है 15. God should change my life. प्रभु मेरा जीवन बदलना चाहिए. Please give me your word in my mind and Lord give me, help me to walk in the spirit. हमें कहना प्रभु प्लीज आपका वचन मेरे दिमाग में दीजिए और पवित्र आत्मा ताकि मैं आज्ञा मानूं. I don't want to walk in the flesh. मैं शरीर के अनुसार मैं नहीं जाना चाहता. What is being a walking in the flesh? शरीर के अनुसार मैं जीना मतलब Doing what I like. जो मुझे अच्छा लग रहा हूँ करूँ. Doing what pleases me. जो मुझे अच्छा प्रसन्न हो रहा है. Today is a day that I can walk in the spirit. आज ही का दिन है जब हम पवित्र आत्मा के द्वारा चल सकते हैं. And tell the Lord, fill me with the Holy Spirit. I want to do your will. और मैं प्रभु को कहना प्रभु मुझे तेरे पवित्र आत्मा से भर ताकि मैं तेरी आज्ञा मानूं. I want to live in fellowship with you. प्रभु आपके साथ संगति में जाना चाहता हूं. That is like experiencing heaven. ये एक ऐसा अनुभव है जो हम स्वर्ग में जी रहे हैं. So brothers and sisters, please ask God for the Holy Spirit. तो भाइयों बहनों प्लीज आप प्रभु से पवित्र आत्मा से भरे. First thing he was asked is, Lord, fill me with the Holy Spirit today. पहला चीज हमें मांगना है प्रभु से, प्रभु तुम्हें पवित्र आत्मा से भरे. I will obey you. प्रभु मैं आपकी आज्ञा मानूंगा. Lord, I want to live in fellowship with you. प्रभु मैं आपके साथ संगति में रहना चाहता हूं. All things are worth
useless things, rest of the things. सारे जो चीजें हैं संसार के वो सब फिजूल के चीजें हैं। I want to be in your will. प्रभु मैं आपके विचार में रहना चाहता हूँ। And this is a wonderful news and wonderful blessing that we can walk day by day, brothers and sisters. ये एक अच्छा न्यूज़ है और प्रभु के साथ हम ऐसा संगति में जी सकते हैं भाई। आमीन। क्या ब्रदर रत्नस्वामी?